कुछ ऐसे खतरनाक और विशालकाय जानवर जो अगर आज धरती पर होते तो इंसानों का नामो निशान न होता। नंबर 1, टाइटैनोबोआ। एनाकोंडा से भी बड़ा सांप इस धरती पर मौजूद हुआ करता था। इस सांप की लंबाई 40 फुट 12 मीटर लंबी हुआ करती थी। ये इतना बड़ा था कि एक हाथी तक को निगल जाता था। टाइटैनोबोआ ने काफी समय तक धरती पर राज किया, लेकिन एक समय ऐसा आया कि इसकी गिनती कम होने लगी और आज ये दुनिया से गायब है। नंबर 2, सार्कोसुकस। ये हिस्ट्री का सबसे बड़ा क्रोकोडाइल था जो लगभग 110 मिलियन साल पहले जिंदा था। शायद आप यकीन न करो, लेकिन इसका साइज 40 फीट से भी ज्यादा था। कई साइंटिस्ट के मुताबिक ये जानवर डायनासोर जैसे विशाल जानवरों का शिकार किया करता था।